और कल तक आपने देखा भाई इसका आधा काम हो चुका था इस रॉयल एनफील्ड क्लासिक का, और आज ये इंजन स्टार्ट हो जाएगा। चलो आज मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ कि पहले कैसा साउंड था इसमें और अब कैसा हो चुका है और कितना ज्यादा डिफरेंस आया इन दोनों के बीच में। तो यार पहले तो आप इसका पहले का साउंड सुनो कि पहले इसमें कैसा साउंड था और कितनी ज्यादा नॉइस थी। तो आपने सुन लिया भाई इसके पहले का साउंड, और अब का साउंड सुनो जब इसमें सारा काम इसका हुआ, इंजन इसका एकदम सेट हुआ है, सब कुछ सामान नया गिरा है। तो यार आपको कुछ आइडिया लग गया होगा कि इसमें पहले कैसा साउंड था और अब कैसा हो चुका है। वैसे तो नॉइस कम हुई है पर एकदम खत्म नहीं हुई, पर उस मैकेनिक वाले भाई ने कहा है कि भाई अभी इसे थोड़ा सा तुम चलाओ, ये जब रमा होगा उसके बाद इसकी नॉइस और ज्यादा कम हो जाएगी। चलो अब देखते हैं भाई कि आगे क्या होता है, इसकी नॉइस कम होती है या नहीं होती।